हेलो एवरीवन, नमस्ते। आप जो स्क्रीन पर यह फूल और उसके पौधे को देख रहे हैं, इसे हिंदी में उड़हुल और इंग्लिश में हिबिस्कस कहते हैं। आज मैं आप सभी को यह पौधा कैसे लगाना है और इसकी देखरेख कैसे करनी है बताऊंगी। यह पौधा दो वैरायटी का होता है, एक देसी वैरायटी और एक हाइब्रिड। मैं आज हाइब्रिड वैरायटी को लगाना और उसकी देख रेख करना बताऊंगी। इसके लिए गोबर की खाद, बालू और मिट्टी बराबर बराबर मात्रा में लें और इसमें 250 ग्राम मूंगफली मिला लें और इसे गमले में भरकर पौधे को लगा लें। इस पौधे को 12 इंच, 14 इंच या उससे भी बड़े गमले में लगाना चाहिए, क्योंकि यह पौधा जितना बड़ा होगा उतनी ही ज़्यादा फूल देगा। इसे सालों भर ज़्यादा धूप वाले जगह में ही रखें। कम धूप आने वाले जगह में यह पौधा हरा भरा तो रहेगा पर फूल कम ही देगा, इसलिए इसे पूरे दिन के सनलाइट में ही रखें। इसमें हर 15 दिन पर इंसेक्टिसाइड और फंगीसाइड को 1 लीटर पानी में 5-5 ml मिलाकर स्प्रे करते रहें। यह पौधा सालों भर फूल देता है, इसलिए इस पौधे को विशेष खाद की जरूरत भी होती है। इसलिए जाड़े के दिनों में इसमें सरसों खली और नीम खली को 5:1 के रेशियो में 8 दिन पानी में भिगोकर फिर उसमें पानी मिलाकर पतला घोल बना लें और उस पानी में प्रति गमला 15 दाने DAP का और 1 छोटा चम्मच मैग्नीशियम को डिसॉल्व करके 1-1 मग हर 15 दिन पर अपने गमले में डालते रहें। गर्मी के दिनों में गोबर की खाद और नीम खली को 5:1 के रेशियो में 3 दिन ही होकर उसमें अपने गमले के हिसाब से पानी मिला लें और उसमें DAP के 10 दाने प्रति गमला और 1 छोटा चम्मच मैग्नीशियम मिला लें और महीने में 1 बार 1-1 मग से अपने गमले को सींचते रहें। इतना करने से ही यह पौधा सालों भर फूल देता रहेगा। जो लोग ऑर्गेनिक ढंग से अपने पौधे को रखना चाहते हैं, वे चाहें तो DAP के दाने और मैग्नीशियम न डालें, परंतु ये इसे डालने से यह पौधा ज़्यादा क्वांटिटी में फूल देता है और फूल और पौधे में चमक भी ज़्यादा बना रहता है। इसलिए मैं तो कहूँगी आप इसे डाल सकते हैं। इस पौधे के फूल कई रंग जैसे लाल, पीला, सफ़ेद, मरून, ऑरेंज, गुलाबी और मिक्स कलर में पाए जाते हैं। इसके फूलों के डिज़ाइन भी अलग अलग होते हैं, जैसे सिंगल पेटल, डबल पेटल्स और मल्टी पेटल। इससे यह पौधा हमारे टेरेस गार्डन में विशेष शोभा भरता है। इसलिए मैं तो कहूँगी कि आप अपने गार्डन में इसे अवश्य ही लगाएं और अपने गार्डन को सालों भर फूलों से भरें।